हेलो गाइज एवरीवन, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। गाइज आज की इस वीडियो में गाइज आज हम एक ऐसी चीज़ ट्राई करने वाले हैं जो कि गाइज लगभग गाइज हमेशा होती है, आप लोगों के साथ भी होती है और मतलब गाइज सभी के साथ में होती है। क्या होती है मैं आपको बताता हूँ गाइज। जैसे गाइज मतलब गाइज लोगों का कहना है कि अगर गाइज कोई हमें कोई याद करे, मन में कोई याद करे तो गाइज हमें हिचकिचाहट आने लगती है शरीर के अंदर। तो आज हम गाइज कुछ ऐसे ट्राई करने वाला। मैं क्या करने वाला हूँ गाइज, मैं मेरे गाइज दोस्त को याद करने वाला हूँ मन में, और फिर मैं जो है उसको कॉल करके पूछने वाला हूँ कि क्या तुम्हें जो है हिचकिचाहट आई थी या फिर नहीं। तो इससे गाइज हमें पता चल जाएगा कि क्या ये चीज़ जो रियल होती है या फिर ये सही फेक होती है, या फिर मतलब इसका क्या कारण होता है। वो तो गाइज वो चीज़ हम ट्राई करने के बाद में गाइज हमें जो पता चलेगी। तो ठीक है गाइज, तो हम जो है गाइज इस फटाफट से गाइज जो है इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। और गाइज मैं क्या करने वाला हूँ गाइज, मेरे दोस्त को याद करने वाला हूँ और फिर जो उसे कॉल करके पूछने वाला हूँ। तो चलो गाइज फटाफट से हम जो इस वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। A few moments later. यार मैंने मेरे दोस्त को गाइज जो है याद कर लिया है गाइज 3 से 4 मिनट तक। और अब देखते हैं गाइज जो है मतलब गाइज मैंने मन में याद किया था। अब गाइज मैं उसे जो गाइज कॉल करके पूछने वाला हूँ कि उसे जो है हिचकिचाहट हुई थी या फिर नहीं। तो चलो गाइज फ़ोन करते हैं। तो मेरे पास है गाइज ये कीपैड वाला मोबाइल, तो मैं गाइज मैं इसी से करने वाला हूँ, क्योंकि इससे तो गाइज फिर गाइज मैं इससे करूँगा तो वीडियो कैसे शूट होगी। तो चलो गाइज हमें तो गाइज कॉल करके पूछना है सिर्फ। तो चलो गाइज इससे ही पूछ लेते हैं और देखते हैं गाइज जो है उसका क्या रिप्लाई आता है। एक बार रुको गाइज आप, अब आप लोग देखो गाइज। ठीक है, अब गाइज आपको इसके अंदर दिख रहा है, थोड़ी मैंने ब्राइट लाइट इसकी गाइज थोड़ी तेज की थी। तो चलो गाइज ये रहा गाइज मेरे दोस्त के नंबर। तो इस पर गाइज जो है अभी मैं कर देता हूँ कॉल, और उसके बाद मैं आपको जो है उससे गाइज मैं जो पूछता हूँ। और गाइज मैं जो है ना अपनी भाषा के अंदर बात करूँगा ताकि उसे जो है गाइज पता नहीं चले। तो चलो गाइज इसे जो है गाइज कॉल कर देता हूँ, लाउड स्पीकर भी कर देता हूँ गाइज। ये जा रही है यहाँ पर, आप लोग देख सकते गाइज रिंगटोन। देखते हैं गाइज कब तक उठाता है वो। हेलो हेलो, कहाँ गया है? खुद तो है यहाँ। तो अभी हिचकी आई क्या तुम? अभी हिचकी आई कौन है? हाथी बता कसम है। कोई हिचकी आई क्या बारी है कुछ है? हिचकी आई कौन? यहाँ हूँ ट्राई करे और कोई का नहीं याद करे जन का हिचकिया हुआ है। जन भाई क्यों कैसी दिन पहले याद करा वहाँ फोन कर पूछ हिचकाई हैं। आई तो क्या आवे? अरे तो क्या आवे? ठीक है, हाँ ठीक है। ये लो गाइज, यहाँ पर आप लोग देख सकते गाइज फ़ोन उसका कट हो चुका है। और गाइज जो है ना गाइज, और वो कह रहा था गाइज मतलब गाइज हमने मारवाड़ी के अंदर बात की थी ताकि गाइज उसे पता नहीं चले। तो गाइज वो ये कह रहा था कि जो है मुझे मतलब जो हिचकिचाहट थी ना गाइज वो नहीं आ रही थी। तो इसका अब गाइज क्या करना पता नहीं गाइज। लोग कहते हैं गाइज किसी को याद करने से हिचकिचाहट आती है, तो मेरा दोस्त तो कह रहा था गाइज जो है इसको हिचकिचाहट नहीं आती है। तो इसका कहीं पता नहीं गई क्या कारण होता है, या फिर गई जो है कोई मतलब जिसको गई कोई दुख हो या फिर कोई गई जो है किसी को दुख में याद करे ना गई, तब गई जो है हिचकी आ सकती है, मतलब हिचकिचाहट आ सकती है गई। तो ऐसे तो गई नहीं आती है मन में याद। तो इसका कारण ये भी हो सकता है गई कि यदि कोई गई जानबूझकर यदि किसी को याद करे
तो गाइज हिचकिचाहट नहीं आती है। यदि गाइज कोई दुख में याद करे ना गाइज किसी को, तब गाइज हिचकिचाहट आ सकती है। तो ये थी गाइज आज की हमारी वीडियो। गाइज कैसी लगी गाइज कमेंट करके जरूर से बता देना। गाइज चैनल को सब्सक्राइब कर दो एंड गाइज वीडियो को लाइक जरूर से कर दो। मिलते हैं गाइज किसी नेक्स्ट वीडियो के अंदर गाइज किसी नई टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए गाइज बाय बाय।